आज हम लोग बात करेंगे फायर अलार्म के पैनल के बारे में। अंदर सेटिंग कौन से वाला डिवाइस मिसिंग है, ट्रबल है, मसला है, फायर है और सुपरवाइज़र मसला क्या है। अभी हम जाएगा पैनल में पहला कोड डालेगा। हर पैनल का अलग अलग कोड होगा। ये जैसा ये शील्ड है इसका अलग कोड होगा और दूसरी जगह पे दूसरी कंपनी का पैनल हो तो उसका अलग पैनल कोड होगा। अभी हम चेक करेंगे। हमने लूप 1 लगाया, ये देखो, इसमें देखिएगा कि कितना डिवाइस आया, कितने में मसला है, क्या है।